हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। सो हम इस वीडियो में जानेंगे RVUNL के कमर्शियल असिस्टेंट का जो टाइपिंग टेस्ट आया था 23 तारीख को। तो उसके बारे में क्या कीबोर्ड आया था, कैसी लाइनें आ रही हैं और एफिशिएंसी टेस्ट में क्या पूछा जा रहा है, कौन से फॉर्मूले यूज़ हो रहे हैं, ये सब हम इस वीडियो में डाउट क्लियर करेंगे, राइट। सो आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे को मोटिवेशन मिले आपके लिए वीडियोस लाने के लिए। ओके, तो हम चालू करते हैं। सबसे पहले बात करता हूँ मैं कीबोर्ड की। तो कीबोर्ड अपन ज़्यादा जहाँ तक मेरे दोस्तों का जयपुर में सेंटर आया है, विल्फर्ड में आया है, ओम कॉलेज में आया है, तो बहुत सारे कॉलेजेस में आया है। तो उधर ज़्यादातर में डेल का 212 या 216 ही कीबोर्ड मिला है। मतलब सॉफ्ट कीज़ का कीबोर्ड में अगर आपने टाइपिंग करी है तो आपके लिए बहुत अच्छा है। तो टाइपिंग में के रिगार्डिंग इतनी कोई ख़ास वर्ड्स नहीं आ रहे हैं, नॉर्मल वर्ड्स आ रहे हैं। आप आराम से अपनी जो स्पीड है वो कायम कर सकते हैं। एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में बहुत डाउट था कि फॉर्मूले कौन से पूछे जा रहे हैं, कौन से फॉर्मूले आएंगे। सो घबराने की बात नहीं है, वही नॉर्मल फॉर्मूले आ रहे हैं। सम का आ रहा है, मैक्सिमम का आ रहा है, या मिनिमम का आ रहा है, या एवरेज का आ रहा है। तो नॉर्मल फॉर्मूले आ रहे हैं जो आपको आते ही होंगे। तो फॉर्मूलेस के रिगार्डिंग भी आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और कीबोर्ड भी नॉर्मल आ रहा है। वर्ड्स करीबन हिंदी में उतने ही आ रहे हैं, मतलब 400 वर्ड्स के करीब आ रहे हैं। एक लाइन में करीबन वर्ड्स ज़्यादा हैं, मतलब वो फिक्स नहीं है। जिसने JR टाइपिंग ट्यूटर एक सॉफ्टवेयर है, अगर उससे जिसने टाइपिंग की प्रैक्टिस करी है उसके लिए काफ़ी सहूलियत वहाँ पे रहेगी, क्योंकि वैसा ही पैटर्न आ रहा है। और अगर नहीं करी है तो आप करें, उसको एक बार और प्रैक्टिस कर लें। JR टाइपिंग ट्यूटर एक बार डाउनलोड करके उस पर प्रैक्टिस कर लें। और अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, मैं उसका जवाब आपको ज़रूर दूंगा। ओके, सो थैंक्स अ लॉट, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा यार, है ना। ओके, थैंक यू।